हमारी मांगे पूरी करो। हमारे तालाब में मछली कछुए नहीं चलेंगे। चलो सीधा आज मोदी जी के पास। हेलो मैडम, मैं कल तक न्यूज चैनल से हूँ। बताइए आपकी डिमांड क्या है? हमारी डिमांड है हमें राष्ट्रीय पशु घोषित करो। है? हाँ घोषित करो। पर मैडम घोषित करो। अरे पर आप तो पक्षी हो। मोर न जाने आंगन टेढ़ा। What? आगे बढ़ो, सब गोदी मीडिया है। मोर न जाने आंगन टेढ़ा, ऐसी भी कोई कहावत होती है क्या? हमारा नेता कैसा हो, पटौसी मेहता जैसा हो। आगे बढ़ते रहो, दिल्ली अब दूर नहीं।